ऐसा कौन सा पक्षी है जिसके पंख नहीं होते हैं? आपके ऑप्शन है चमगादड़, बी तोता, सी मोर, डी कीवी पक्षी। माँ के लिए तो सभी सब्सक्राइब करते हैं। देखते हैं कौन कौन अपने प्यारे पिता के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। आपका सही जवाब है डी कीवी पक्षी। आपका जवाब क्या था? कमेंट में जरूर बताना।